नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जयप्रकाश और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल विश्वकर्मा ऑटो सेंटर। दोस्तों आज मैं दिखाऊंगा अपाचे RTR में एक साउंड है। पहले तो साउंड सुनाऊंगा, बाकी में साउंड किस चीज़ का है, क्योंकि एक्चुअली जो कस्टमर आया है मेरे पास आज, ये बाहर के कस्टमर ने मैं पिस्टन का काम करवाया है, वोल टाइमिंग चेन नहीं, वोल और पिस्टन का काम करवाया है। तो मैकेनिक ने इसको फिट किया, काम किया, तो इसमें एक साउंड स्टार्ट हो गया। तो उसने चेक किया, उसके समझ में नहीं आया, तो कस्टमर तब मेरे पास लेके आया है। अब मैं इसको खुलवा के चेक करूँगा। पहले तो मैं इसको खुलवाने से पहले आपको साउंड सुनाता हूँ। ये RTR 160 है, तो पहले मैं इसे स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाता हूँ। पढ़ियो। तो इसको खुलवाता हूँ। खुलवाने के बाद जो इसमें हमारे भाई मैकेनिक से क्या गलती हुई, या उसमें कोई पार्ट में क्या कौन सा यूज़ किया है या कोई सर्विसिंग किया है, तो खुलने का पता चलेगा। ठीक है तो खुलवाते हैं, फिर दिखाता हूँ मैं इसमें। सो फ्रेंड्स, हमने इसको खुलवाया है। ठीक है, ये अब दिखाता हूँ। इसमें जो हमारा जो पिस्टन है वो ठीक है बिल्कुल। इसमें 75 नंबर का पिस्टन है और पिस्टन की पोजीशन हमारी ठीक है बिल्कुल। और अब इसमें हम जो प्रॉब्लम है, देखो ये हेड है, हेड के अंदर हेड दिखाता हूँ। इसमें एक गैस्केट लगा, इसमें एना बोर्ड बहुत यूज़ कर रखी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आवाज़ किस चीज़ की है, तो हम इसमें टाइमिंग चेन भी डालेंगे। टाइमिंग चेन जो है उसकी ख़राब है, आवाज़ आ रही थी टाइमिंग चेन की, वो भी यूज़ करनी है, हमने नई यूज़ करेंगे। तो दोस्तों साउंड किस चीज़ का था वो मैं बता दूं आपको। ये हेड है हमारा, ये इसकी गैस्केट है। ये गैस्केट में दिखाता हूँ दोस्तों। ये जो गैस्केट जो यूज़ कर रखी है फ्रेंड्स मैकेनिक ने, ये कर रखी है 150 cc की, क्योंकि 150 cc का जो हमारा पिस्टन का जो बोर साइज़ होता है वो छोटा होता है और 160 का होता है बड़ा। मैं इसमें डाल कर चेक कराता हूँ आपको। अब ये दिखाता हूँ आपको, ये देखो। अब इसमें देखो, ये जो हमारा बोर है ये साफ दिख रहा है यहाँ से। ये मतलब गैस्केट हमारी आउट आ गई। ये पिस्टन जो हमारा हेड गैस्केट पे टकरा रहा था फ्रेंड्स, ये यहाँ ऊपर की तरफ। और ये जो हमारा इस पर लगाने के बाद हेड और ये ऊपर, तो ये हमारा पिस्टन का साउंड था फ्रेंड्स। ठीक है, तो एक चीज़ आप ध्यान देना है दोस्तों, कभी भी आप काम करते हो गलती हो जाती है, पर दोबारा खोल के जरूर चेक करो, ये नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं ये देखो, इसमें जो 3 बॉन्ड है, मतलब जो एना बॉन्ड जो क्रीम वाली होती है सिलिकॉन वाली, वो यूज़ ना करें हेड की गैस्केट पे, क्योंकि इससे हमारा जो ऑयल गैलरी जो रुक जाती है फ्रेंड्स। और अब मैं दिखाता हूँ इस पर हमारे जो ये 160 की गैस्केट है। 160 और 150 में देखो साइज़ का फ़र्क देखो, पिस्टन के बोर का। जो ये नीचे की तरफ में है 150 की, जो इसमें निकली है, और जो इसी का साउंड आ रहा था फ्रेंड्स इसमें, पिस्टन की वो पिस्टन टकरा रहा था इसमें। और जो 180 की होती है, 180 की और बड़ी होती है, ये 160 से भी और ज़्यादा बड़ी होती है। तो आप काम करो तो इससे थोड़ा हमेशा ध्यान देना दोस्तों। गैस्केट जो भी बाइक है उसी की यूज़ करो। और साथ में कई बार ना हमारी जो लोकल गैस्केट आती है, वो कंपनी से भी आगे से भी पैकिंग गलत हो क्या जाती है, तो डालते हुए ध्यान दो। अंदर बोर पे हाथ मार के देख लो, सबसे बढ़िया उसमें साइज सेम आना चाहिए। ठीक है, तो अब इसमें हम टाइमिंग चेन भी डालेंगे। तो फ्रेंड्स टाइमिंग चेन जो है, एक चीज़ ध्यान देना दोस्तों, इसमें एक बार एना बोर्ड यूज़ ना करें। कभी लगानी हो तो 3 बॉन्ड यूज़ करो, जो ग्रे कलर की होती है। उससे हमारा जो है, और जो ये ग्रे वाली में होती है, ये साइड में ज़्यादा नहीं फैलती, हल्की निकलती है अगर यूज़ करो तो। अगर लोग इसमें मैं भी यूज़ करूँगा, पर मैं एना बॉन्ड तो मैं यूज़ करता ही नहीं। ठीक है दोस्तों, मैं 3 बॉन्ड यूज़ करता हूँ। अगर एना बॉन्ड यूज़ कर रहे हो आप, जो क्रीम टाइप में सिलिकॉन की होती है, और रबड़ गैस्केट पे, जैसे कि हेड टॉप की रबड़ होती है, उस पर यूज़ कर लो। अभी देखो इसमें क्या हाल रखा है, ये सारी फैल जाती है। और जो हमारी ऑयल गैलरीज हैं, जितनी भी ऑयल की लीकेज गैलरी है, वहाँ घुस जाती है, और ऑयल सर्कुलेशन में हमें दिक्कत आती है फ्रेंड्स। ठीक, इस चीज़ का थोड़ा हमेशा ध्यान देना, और काम होना चाहिए सफाई से। अब मैंने ये गैस्केट लगाई है 160 की, इस पर यूज़ भी की है, जो अपनी वो यूज़ किया। अभी इसका साइड में देखो बिल्कुल बोर परफेक्ट आ रहा है। और इसमें मैंने 3 बॉन्ड यूज़ करी है, ना कि एना बॉन्ड जो ग्रे कलर की, क्योंकि मेरे पास ओरिजिनल गैस्केट नहीं है, ये गैस्केट इसकी लोकल रही है मेरे पास। तो आप भी ध्यान दो यार, जो भी है एना बॉन्ड यूज़ कभी ना रहे। साइड की जो देखो, ये साइड से बिल्कुल परफेक्ट साइज़ आ रहा है इसका। ठीक है, गैस्केट में इसमें टाइमिंग चेन मैंने डाल दी है, तो इसमें मेरा 99% ये सोल्यूशन हमारा, मतलब ये जो साउंड का
जो आवाज़ आ रही थी ये परफेक्ट ठीक हो जाएगी। और मैं आवाज़ भी सुनाऊंगा फ्रेंड्स इसकी। अब मैं इसको हेड को इंस्टॉल कर रहा हूँ। एक हाथ से टाइमिंग चेन रख लेनी है हाथ में और ऊपर पकड़ के नीचे आराम से हेड को इंस्टॉल करेंगे। अब मैं इसमें वोल टाइमिंग सेट करनी दिखाऊंगा मैं आपको। वोल टाइमिंग सेट करते हुए पिस्टन हमारा टॉप पे होना चाहिए टीडीसी पॉइंट पे। और जो ये स्टॉक होता है इस टाइम ये होता है एग्जॉस्ट का जो टॉप लेवल, कंप्रेशन का लास्ट वो होता है कंप्रेशन और उसके टॉप पे टीडीसी पॉइंट पे। अब ने डाल दी है ये मैग्नेट डाल दिया है और इसका टी पॉइंट जो है ये हमने पैकिंग उतार दी क्योंकि पैकिंग हमने यूज़ करने वाले हैं। ये टी पॉइंट के जो लाइन होती है मैग्नेट के चैम्बर से इसको इस पर मैच करके और केम साबट को हम अब सेट करेंगे ऊपर की तरफ। और केम साबट में जो इसकी है स्पॉकेट निकालने की आवश्यकता नहीं होती, आप सीधे बाकी केम साबट टेडी करके इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। अभी ये हमने कर दी है, ये दिखा रहा हूँ मैं। अब इसकी पोजीशन दिखाऊंगा। ये सेट हो गया मैग्नेट को और ये देखो जो स्पॉकेट की लाइन और हेड के लेवल से हमने मैच करती है फ्रेंड्स। तो ये हमारी जो वोल टाइमिंग है वो परफेक्ट है। अब इसके बाद जो हमारी ये केम साबट की वो होती है लॉक, जो केम साबट इधर ना आए, ये लगाएंगे ये वाली, ये लगाएंगे। इसका खांचा होता है ये ऊपर से लग जाएगी। ये जो ये खांचा है इसको दबा के और पिन पीछे से दबा देंगे। ये हो गया दोस्तों। तो ये हमारी वोल टाइमिंग है फ्रेंड्स, ये परफेक्ट हो गई है ये यहाँ से यहाँ तक। अब गाड़ी मैं इसमें स्टार्ट करूँगा और साथ में इसका साउंड सुनाऊंगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो गाड़ी दोस्तों वही है तैयार। अब मैं इसका साउंड सुनाता हूँ आप लोगों को। साउंड हो गया परफेक्ट दोस्तों इसका। तो दोस्तों आप कभी भी काम करते हो तो दोस्तों एक तो हमने हार नहीं माननी है। मतलब ये नहीं है हमारे से कोई वो आवाज़ आ गई तो हमने दोबारा ट्राई करो, दोबारा खोलो यार, मिलेगा कोई ना फॉल्ट तो होता ही है। एक दूसरे की हेल्प करो। मेरे पास साथ भी आती थी बुलेट का, जब मैंने स्टार्ट किया तो मेरे साथ भी प्रॉब्लम आई थी तो मैंने हेल्प ली। अब कोई दिक्कत नहीं है मेरे को। तो ये मत सोचो भी, हर कोई आदमी सीखता रहता है हर टाइम। अगर हमने सीखना बंद कर दिया तो दिक्कत आएगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो ये ज़रूर कमेंट करके बताना, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं हर वीक अपने चैनल पर डालता रहता हूँ, तो इसलिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।